हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। तुलसी का प्रयोग विभिन्न रोगों के इलाज में। तुलसी शक्तिवर्धक होती है। खाली पेट हर सुबह तुलसी का रस आधा चम्मच 4 चम्मच पानी में मिलाकर लिया जाए तो इससे तेज शक्ति और स्मरण शक्ति बढ़ती है। खांसी या जुकाम होने पर अदरक का रस आधा चम्मच, तुलसी का रस आधा चम्मच, शहद 1 चम्मच, इनको मिलाकर नित्य 3 बार इनका सेवन करें। ऊपर से गुनगुना पानी पिएं। जुकाम, खांसी आदि ठीक हो जाएंगी। खांसी, जुकाम व ज्वर होने पर 10 पत्ते तुलसी के तथा 4 लौंग लेकर 1 गिलास पानी में अच्छी तरह उबालें। तुलसी के पत्ते व लौंग के टुकड़े कर लें। पानी में उबालकर जब आधा शेष बचे तथा थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर गर्म पी जाएं। जब काढ़ा पीकर कुछ समय के लिए वस्त्र ओढ़कर इसका पसीना लें। इस काढ़े को दिन में 2 बार 3 दिन तक पिएं। खांसी, जुकाम और ज्वर ठीक हो जाएंगे। खांसी में तुलसी के 25 पत्ते, 10 काली मिर्च कूटी हुई, 200 ग्राम पानी में डालकर इतना उबालें कि यह 150 ग्राम पानी रह जाए। फिर इसे ठंडा कर छान कर एक बोतल में भर लें। इसकी 3-3 चम्मच नित्य 3 बार पिएं। खांसी ठीक हो जाएगी। पुरानी खांसी जो किसी भी तरह ठीक नहीं होती वह भी ठीक हो जाएंगी। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।